दोस्तों, आज पूजा किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज की रेसिपी है चिकन कसा। ये मैं आपको मसाला दिखला रही हूँ। मैं गोटे मसाला और थोड़ा पाउडर यूज करती हूँ। ये लहसुन, ये जीरा, ये लाल मिर्च, ये अदरक और ये धनिया पाउडर, ये सबको मैं पेस्ट कर लूँगी। और ये थोड़े गरम मसाले पेस्ट हो चुका है। और यहाँ मैंने कढ़ाई को गरम करके रखा है, इसमें मैं तेल डाल रही हूँ। यहाँ देखिए, ये मैंने इसे तेल डाल रही हूँ। तेज पत्ता डाला है मैंने। चिकन को डाल दूँगी। चिकन को मैंने तेल में अच्छे से भून ली। इसको अच्छे से ढक के भूजे। ये थोड़ा ज़्यादा ही भून रहा है। तो आप नमक अपने स्वाद अनुसार ही डालें। हल्दी, इसको मैंने थोड़ा चला के इसको मैं थोड़ी देर अच्छे से चला ले रही हूँ। अब इसमें मैं बारीक कटी हुई प्याज को ऐड करूँगी। मैंने यहाँ 3 प्याज काट के रखे, इसको मैं इसमें अच्छे से ऐड करूँगी। इस प्याज को आप हाथों से ऐसे करके ऐसे हाथों से मिक्स करके डालें। इसके बाद इसे मैं 2 मिनट तक अच्छे से चला के पहले भून लूँगी। अच्छे से फ्राई हो चुका है प्याज भी। अब मैं इसमें मसाला जो पेस्ट करके रखी वो डाल रही हूँ। ये सारे मसाले को इसमें डाल दे रही हूँ। और यहाँ एक टमाटर काट के रखी वो उसको डाल दे रही हूँ। और 1 चम्मच रेड चिली पाउडर, और ये थोड़ा सा रेड चिली पाउडर सॉरी। इसको अच्छे से मिला लूँ। ये मसाला भूनने तक में ये आँच को धीमी आँच में आप मसाला को अच्छे से भून लें। ये देखिए मसाला अभी और थोड़ा फ्राई होगा। जब तक ये मसाला पूरी अच्छी तरह से फ्राई नहीं हो जाएगा तो चिकन में वैसा टेस्ट नहीं आएगा। इसे मैं 5-10 मिनट के लिए और फ्राई कर लेती हूँ। फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी ये चिकन मसाला। ये मैं 1 पैकेट पूरा इसमें डाल दूँगी। 2 मिनट के बाद 2 मिनट तक इसे अच्छे से मैं भूजूंगी। अब उसके बाद हल्का मैं इसमें 2 मिनट के बाद मैं इसमें हल्का सा पानी डालूंगी। अभी 2 मिनट से फ्राई होने में इसमें पानी हल्का सा पानी ऐड करूंगी। आपको अगर ग्रेवी ज़्यादा चाहिए तो आप इसमें ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं, या ग्रेवी कम चाहिए तो आप कम पानी ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी और लगेगा। फिर मैं इसे 2 मिनट के लिए धीमी आंच